तो है गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी मैं अभी जस्ट ये सामान गाड़ी के पीछे का निकालना था, उसको बाद में निकालेंगे। अभी मैं अपने कछुए को नहलाना सॉरी, उसका ड्रम को साफ़ करना है, फिर उसको वापस में डाल देंगे। उसको खाना भी देना है, क्या ड्रम उसका बहुत गंदा हो गया। तो चलिए चलते हैं, सीधा उसका ड्रम धोएंगे, फिर मिलते हैं। तो गाइस मैं अभी जा रहा हूँ ड्रम को खाली करने। तो गाइस देखिए ये ड्रम कितना गंदा हो गया है, बाप रे। इसमें जो खाना डालते हैं वो पूरा पूरा मतलब करीब करीब 4 से 5 दिन हो गए इस ड्रम को मैं साफ़ नहीं किया हूँ। और पानी का लेवल पहले कम रहता था, तो इसको बहुत ऊपर कर दिया। तो चलिए इसको साफ़ करते हैं पहले तो। तो गाइस आपने देखा ही, हमने कछुए का पानी बदल दिया और मस्त वो लोग खेल रहे हैं। और चलिए उनके लिए खाना तैयार करते हैं। खाना तैयार करके उनको देंगे, फिर हम दुकान के लिए तैयार होकर निकल जाएंगे। जल्द से जल्द निकलेंगे। तो चलिए उनके लिए खाना तैयार करते हैं। Wow. That was the dream. तो चलो पढ़ाई करो। पढ़ाई नहीं करोगे तो मार पड़ेगा तरीके से। और तुम क्या कर रही हो? पढ़ाई करोगे कि नहीं?
चलो। मेरा लड़का ये बस पढ़ाई नहीं करते, बहुत टॉपर है पहले से, इसको पढ़ाई करने की जरूरत नहीं, पहले से बहुत ज्यादा फेमस है। क्या है अभी भाभी आटा नहीं गूंदी है क्या, उसी में क्या आटा में ना मैं उनका जो ये टर्टल फूड मंगाया हूँ, ये आपको ये देखिए, ये वाला टर्टल फूड मिला के उनको खिलाता हूँ। तो अभी आटा नहीं गूंदा, आटा गूंदेगा फिर उनको खाना दूंगा। तो चलिए तब तक हम लोग तैयार हो जाते हैं। और मेरे बिल्लो को अभी दूध इसका आया नहीं, दूध आएगा, दूध वाली अभी आएगी, दूध देगी ना, फिर इसको दूध पिलाएंगे प्लस रोटी खिलाएंगे, रोटी बनेगा तो फिर हो गया। यही इकलौता बिल्ला है जो हमारा लड़का जो मस्त रोटी खाता है दबा के, मतलब दबा रोटी को अलग ही लेवल पे मजा लेता है। ये गजब का बिल्ला है, एकदम गजब। ऐसा बिल्ला आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो देखते रहिए हमारा बिल्ला चैनल, ये बिल्ला मैन। मिलते हैं बाद में। तो मैं अभी जो है दुकान के आधे रास्ते में पहुंच चुका हूं। अभी दुकान पहुंचने में हाफ टाइम और बचा है, मान लीजिए 5 से 7 मिनट में मैं दुकान पहुंच जाऊंगा। और चलिए अब दुकान पहुंचते हैं। और रास्ते का सीन अच्छा है। अब प्लस पॉइंट में बहुत लेट कर दिया, मैं समझ में नहीं आता मेरे से लेट कैसे हो जाता, लेकिन मैं लेट करते रहता हूँ। मतलब मैं कभी भी दुकान को एकदम परफेक्ट टाइम पे खोल नहीं पाया। पहले पापा जब खुद से जाते थे दुकान तो 7 बजे खुलते थे, लेकिन मैं जब से जा रहा हूँ 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे खुलता है दुकान। तो गाइस पहली बार ऐसा हुआ है कि प्रसाद बांटने के टाइम केवल एक टिफ़िन आए। मेरे को देखिए 6-6 कटोरे ला के दे दिए प्रसाद बांटने वाले। कहे कि प्रसाद बहुत ज़्यादा हो गया, और मतलब प्रसाद लेने वाले बहुत कम हो गए। इतना सारा प्रसाद था कि और प्रसाद को तो अंदर में जाके बाजूट में रख दिए हैं, जो पाओ उठा और खाओ वाला सिस्टम चला, तो भी लोग ने नहीं लिए उतना ज़्यादा। बहुत सारा था प्रसाद, और ये सामान सब बिखरा पड़ा, मैं उसको जमा रहा हूँ। ग्राहक से अभी जस्ट गए हैं, और ये अभी और भी ग्राहक आएंगे यार। मतलब हालत ख़राब हो जाता है सामान जमाने में, फिर बार बार जमाओ, बार बार निकालो। तो चलिए जमाते हैं। अभी इससे पहले बहुत अच्छा भीड़ था, मैं भीड़ का शूट नहीं कर पाया। और देखिए सब मतलब अभी आज मेरे ख्याल से छोले चना बट रहे, मैं प्रसाद लेने गया उन्हें नहीं हूँ तो मेरे को पता नहीं है। और सब सामान बिखरा पड़ा है, उसको मैं ऐसे छोड़ के जाऊँगा, अब क्या करूँ। सुबह से टाइम ही नहीं मिल पाया जमाने का, बस ग्राहक लोग आते रहे लगातार। तो आज खाने में है आलू की स्पेशल सब्ज़ी, जो मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ये सब्ज़ी मेरा फेवरेट है, आलू का ये सब्ज़ी मज़ेदार लगता है, गज़ब। अगर ये आलू की सब्ज़ी मेरे को डेली मिल जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके साथ दाल, प्लस पॉइंट में रोटी, उसके साथ चिप्स, सोया चिप्स, इसका अलग ही मज़ा है। आज तो मज़ा ही आ गया, खाने का एक्स्ट्रॉर्डिनरी मज़ा मिल गया।